गेहूँ जो हमारे घर में आटे के रूप में, मैदे के रूप में यूज होती है, ये गेहूँ यदि आपके घर में है तो 10 ग्राम गेहूँ के दाने 250 ग्राम पानी में डाल के इसको इतना उबालना है कि जब ये 1/3 रह जाए, उस 80 ग्राम जो गेहूं का काढ़ा बना होगा उसमें 1 ग्राम सिर्फ नमक डालना है और 5 से 7 दिन लगातार आपको वो पिलाना है। तो किसी भी प्रकार की खांसी होती है तो वो ठीक होती है। कितना आसान और सरल उपाय है जो आपके घर में भी हो सकता है। यदि आप एक करें तो आपको लाभ मिलेगा ही मिलेगा, एनर्जी भी पूरी होगी और खांसी भी ठीक होगी।